हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल मॉम्स किड्स केयर। अगर आपको खांसी है या जुकाम है या फीवर है तो क्या वो कोरोना वायरस का सिम्टम्स है, तो मैं इस वीडियो में वही डिस्कस करने वाली हूँ। तो पहले तो ये बात कर लेते हैं, जो कोरोना वायरस का इन्फेक्शन है वो किस एज में ज़्यादा चांसेस रहता है, रिस्की एज है। तो एक तो प्रेग्नेंट लेडी, दूसरा बच्चे जिनका एज 10 ईयर्स से कम है, और तीसरा ओल्ड एज जिनका उम्र 60 साल से ज़्यादा है। तो ये तीनों बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, ये तीन एज ससेप्टेबल हैं कोरोना वायरस इन्फेक्शन के लिए। तो जो प्रेग्नेंट लेडी है उनका वैसे ही इम्यूनिटी लो रहता है, बच्चे का भी इम्यूनिटी लो रहता है, और जो एजेड लोग हैं ओल्ड एज उन लोगों का भी। तो अब बात करते हैं क्या सिम्टम्स है। जो जनरल सर्दी खांसी होता है वो कैसे होता है और कोरोना वायरस का सिम्टम्स क्या होता है। तो जनरली देखा जाए तो ऐसा कुछ क्लासिकल सिम्टम्स नहीं है। जनरली जैसे सर्दी खांसी फीवर होता है, फ्लू का जैसा सिम्टम्स है, कोरोना वायरस का इन्फेक्शन का सिम्टम्स भी वैसा ही है। तो ये जो इन्फेक्शन होता है वो जनरली इसका सिम्टम्स दिखाई देता है 2 से 5 दिन के अंदर दिखाई देता है, लेकिन मैक्सिमम 14 दिन के अंदर भी, ये 14 दिन तक भी लग सकता है। तो अब बात करते हैं, जो बोला जाता है कि अगर आपको सूखी खांसी हो रहा है लगातार, उसके साथ ड्राई कफ के साथ अगर आपको फीवर आ रहा है, फीवर हल्का हल्का फीवर हो सकता है, 100 डिग्री तक भी टेम्परेचर को भी फीवर माना जाता है। तो ऐसा अगर हो रहा है तो भी ये बोला जाता है कि ये कोरोना वायरस का सिम्टम्स है। लेकिन किसी किसी के केस में ऐसा भी आया है, देखा गया है, माइल्ड फीवर सूखी खांसी ना होने के बावजूद भी वो लोग कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड हैं। तो आपको अगर पता करना है जनरल सर्दी खांसी और कोरोना वायरस इन्फेक्शन का क्या डिफरेंस है, तो आपको पहले ये देखना है, कुछ चीज़ों के ऊपर आपको ध्यान देना है। जैसे पहला बात, आपको ये देखना है कि रिसेंटली आप कहीं बाहर गए थे क्या, इंडिया के बाहर, जहाँ पे अभी कोरोना वायरस का केसेस आ चुका है। सेकेंड, क्या आप ऐसा व्यक्ति के संपर्क में आए हैं जो कि बाहर गए थे या बाहर से आए थे, आप उनके साथ कांटेक्ट में आए हैं क्या, उनके साथ हाथ मिलाए या उठने बैठना किए हैं क्या, वो आपको देखना है। तीसरा, आपके घर में ऐसा रिसेंटली कुछ गैदरिंग हुआ था या आप कहीं गैदरिंग में गए थे, या बर्थडे पार्टी या पार्टी वार्टी जहाँ पे ऐसा गैदरिंग हो रहा है वहाँ पे गए थे क्या, वो आपको ध्यान रखना है। फिर अगर आपको ये सब सिम्टम्स आ रहा है तो डे 1 में ये देखिए कि आपको टायर्ड फील हो रहा है क्या, फैटिक फील हो रहा है क्या। डे 3 डे में क्या होगा, थोड़ा माइल्ड फीवर, 100 डिग्री तक फीवर आएगा। फिर कफ होने के साथ ये जो गले में खुजली होगा, इचिंग होगा थ्रोट पे। डे 4 में सिर दर्द करने लगेगा, हेडेक, उसके बाद जो फीवर है वो आता जाता रहेगा। फिर डे 5, तो डे 5 में क्या है, डे 5 में आपको देखना है डायरिया। अगर डायरिया हो रहा है, पेट में दर्द हो रहा है, क्रैम्पिंग हो रहा है, हेडेक भी उसके साथ है, उसके साथ फीवर में भी नॉर्मल भी हो सकता है या इंक्रीज भी हो सकता है। फिर आपको देखना है डे 6। डे 6 में बॉडी पेन होगा, जो डायरिया है वो में भी इंक्रीज भी हो सकता है या कम भी हो सकता है, लेकिन पेट आपका थोड़ा पेन होगा, पेट अपसेट रहेगा। जो मेन है वो है डे 8 एंड डे 9। वहाँ पे आपको, वो सबसे इम्पोर्टेंट है, वहाँ पे आपको वॉच करना है कि देखना है जो सब सिम्टम्स था, डायरिया, क्रैम्पिंग, पेट दर्द हो रहा था, हेडेक हो रहा था, फीवर हो रहा था, ये सब कम हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर वो सब कम हो गया है और हल्का हल्का सा आपको खांसी है, रनिंग नोज है, फीवर वीवर सब ठीक हो गया, तो उसका मतलब है जो आपको इन्फेक्शन हुआ था उसका जो वो कम हो गया है और आपका बॉडी एंटीबॉडीज़ फॉर्म कर लिया है। तो आपका इतना इम्यूनिटी स्ट्रांग है कि उसका एंटीबॉडीज़ बना लिया है, तो आपको घबराने की कोई बात नहीं है। लेकिन ये सब जो प्रोसीजर है ये आपको अकेले फॉलो नहीं करना है। आपको डे 1 से, अगर आपको रनिंग नोज है, फीवर है, तो आपको जाके डॉक्टर से जाके जैसे भी करके, बिल्कुल नेगलेक्ट नहीं करना कि हाँ सर्दी खांसी तो है, तुरंत जाके डॉक्टर से संपर्क करना है, उनसे मेडिसिन लेना है और ट्रीटमेंट चालू कर देना है डे 1 से। तो 9th नंबर डे तक अगर मेडिसिन लेने के बावजूद भी अगर आपका ये सब कंडीशन ठीक नहीं हुआ और कंडीशन और भी ज़्यादा बदतर होते जा रहा है, तो चांसेस है कि आपको
कोरोना वायरस का कोविड-19 इन्फेक्शन हो रखा है, तो आप जाके जो हेल्पलाइन नंबर है वहाँ से संपर्क करके आप टेस्ट के लिए आप जा सकते हैं। तो उसके बाद पता चलेगा कि ये बीमारी लगा है कि नहीं लगा है। तो मेन पॉइंट ये है कि अगर आप बाहर गए हैं या आपको लगता है कोई गैदरिंग में गए थे या ये सब सिम्टम्स दिखाई दे रहा है और 8-9 दिन तक आपका ठीक नहीं हो रहा है, तो सिंपली आपको डे 1 से आपको क्या करना है, रनिंग नोज़ भी है तो मास्क पहन के रखना है, छींक रहे हैं, खांस रहे हैं तो भी मास्क पहनिए। जो N95 मास्क आता है वो पहन के आप उसमें खांस सकते हैं, वो पहन के रखिए ताकि बाकी लोगों को इन्फेक्शन ना हो। उसके साथ आप पूरा 7 to 14 डेज़ 2 वीक्स एटलीस्ट आप क्या करिए, जब तक आपका हालत ठीक नहीं हो रहा है, आप कंफर्म नहीं है कि आपको ये इन्फेक्शन नहीं है बोल के, तो आप खुद को आइसोलेट कर दीजिए, दूर रह, एक रूम में बंद रहिए। बंद मतलब वही रूम में खाना पीना सब, बाकी लोगों को आपसे दूर रखिए ताकि ये इन्फेक्शन बाकी लोगों को ना फैले। तो ये था डिफरेंस जनरल सर्दी खांसी और कोविड-19 सिम्टम्स का। तो डे 9 तक आप वेट करिए। अगर आपको लग रहा है कि कंडीशन ठीक नहीं हो रहा है और बद से बदतर हो रहा है, तो जाके आप टेस्ट के लिए हेल्पलाइन नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आई होप वीडियो हेल्पफुल होगा, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, वीडियो ठीक लगा, अच्छा लगा तो शेयर कर दीजिएगा, लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।